अगर हम कमला के आगे एक छोटू सा डॉग ले जाएं तो कमला क्या करेगी? क्या पता वो उससे डर जाए। चलो आज देखते हैं। आज मैं कमला को बुलाने वाली हूँ और उसके सामने ले जाने वाली हूँ अपना प्यारा सा छोटा सा डॉग। हाँ मेरी डॉगी कमला आती होगी। ए कमला देख मेरे पास क्या है। अनाधिकार